सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक इन माय न्यू वीडियो। तो गाइस आज के इस वीडियो में हम जो देखने वाले हैं वो हैं, पिछली बार हमने पता है आपको इस OTG केबल का अनबॉक्सिंग किया था, ठीक है। तो आज हम इसका यूज़ आपको दिखाएंगे, एक बेहतरीन यूज़। तो आज हमने जो प्रोडक्ट मंगाया है ये बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट है। कि किसके लिए यूज़फुल है, कैसे यूज़फुल है, वो मैं सब आपको बताऊंगा इसी वीडियो पे। तो देखते रहिए वीडियो को एंड तक। सो गाइस इस प्रोडक्ट को भी मैंने मंगाया अमेज़ॉन से, ठीक है। और ये भी बहुत ही लो प्राइस प्रोडक्ट है लेकिन बहुत ही यूज़फुल है। छोटा गैजेट है, यूज़फुल गैजेट। तो गाइस इसमें है एक USB, मतलब जो कि है एक USB A टाइप, मतलब आपके इस OTG के साथ ही आपके फ़ोन में लगेगा अगर आप फ़ोन में लगाना चाहते हो। लेकिन इसका फ़ोन में कोई यूज़ नहीं, इसका यूज़ है PC में। अगर आपके PC में इंटरनेट आप यूज़ नहीं कर सकते हैं, इंटरनेट के लिए आपका सेपरेट कार्ड नहीं है, तो आप इसका यूज़ कर सकते हो, जिसकी तरह से इसकी मदद से आप फ़ोन की वाईफाई से अपना PC कनेक्ट कर सकते हो। तो अब समझ गए उसमें क्या है। इसमें है कि वाईफाई एडाप्टर या रिसीवर, कुछ भी बोलो, यूनिक्स कंपनी का, जो कि बहुत चीप रेटेड है। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं, आपको दिखाते हैं कि कैसा है हमारा प्रोडक्ट। और गाइस अगर बाहर से नॉइज़ आए तो प्लीज़ इग्नोर करना। तो ये अमेज़ॉन का बिल वगैरह है, यहाँ पे देख सकते हो amazon.in। बिल को साइड में रखते हैं और ये है अपना OTG मतलब वाईफाई रिसीवर। तो गाइस इसका पैकेजिंग तो अच्छा नहीं है, क्योंकि सिर्फ इसका कोई ब्रांडेड का बॉक्स पैक नहीं है, सिर्फ इसमें डाल दिया। OTG का अच्छा बॉक्स था, अगर वो वीडियो नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, देख लेना, ठीक है। इसको ऐसे खोलते हैं, यह बहुत ही छोटा गैजेट है, देख सकते हो गाइस। ये देखिए, एक बहुत ही ये छोटा टाइप गैजेट है, ठीक है। इतना छोटा गैजेट होगा आप देख सकते हो, लेकिन ये छोटा है लेकिन बहुत यूज़फुल है। तो इसका यूज़ कैसे कर सकते हैं हम इस OTG के साथ, वहीं आपको दिखाते हैं। तो इसका देख सकते हो, ये जो OTG है ना, इसको हम ऐसे अगर ले, उसके बाद इसके पीछे वाला इस USB में हमको ये डाल देना है। अब आप एक पेन ड्राइव की तरह भी इसको यूज़ कर सकते हो, इसमें आप अपना डेटा स्टोर कर सकते हो। आप इसका एक लो बजट पेन ड्राइव हो गया ये, ठीक है। अब ये आपके फ़ोन में लगा सकते हो, या फिर जिसमें भी वाईफाई नहीं है उसमें आप इसको लगा के अपने वाईफाई से यूज़ कर सकते हो। या फिर ये जो कंट्रोलर देख सकते हो ना, इसका जो रिसीवर है उसके जैसा ही है, लेकिन इसके लिए ये काम नहीं करेगा, क्योंकि इसके लिए सेपरेट रिसीवर आता है। वो आपको अगर वो वीडियो देखना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जो कि मेरा पहला वीडियो था यूट्यूब पे, ठीक है। और देख सकते हो पेन ड्राइव की तरह एकदम OP लुक दे रहा है ये। लेकिन अब आपको क्या करना है, इसको अपने PC के जो टाइप C मतलब USB केबल जो होता है ना, USB पोर्ट, उसमें लगा देना है, ठीक है। जैसे ही आप USB में लगाएंगे तो आपके PC में जो है वाईफाई इनेबल हो जाएगा। उसके बाद आप अपने फ़ोन से उस पर वाईफाई हॉटस्पॉट के ज़रिए दे सकते हो, ऐसे दे सकते हो। तो ये एक बहुत ही एक यूज़फुल गैजेट है उनके लिए जिसके PC में सेपरेट वाईफाई के लिए कार्ड नहीं है, ठीक है। सो बढ़िया प्रोडक्ट है, अगर आप चाहो तो ख़रीद सकते हो अमेज़ॉन से। सो आपको जो ये प्रोडक्ट मैंने आपको दिखाया तो कैसा लगा है ये आप कमेंट में लिख सकते हो। और अगर कुछ भी क्वेश्चन पूछना है मुझसे तो आप वो भी पूछ सकते हो मेरे कमेंट में, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलता है आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।